ब्राउन चार्जिंग सिस्टम किसको कहते हैं ब्राउन चार्जिंग सिस्टम किसने कब और किस साल इसको इजाद किया था या इसको तख्लीक किया था कुतुब खानों के अंदर ब्राउन चार्जिंग सिस्टम को क्यों इस्तेमाल किया जाता है ब्राउन चार्जिंग सिस्टम आज तक वो पजीरा हासिल क्यों नहीं कर सका जिसकी इसको ज़रूरत थी ब्राउन चार्जिंग सिस्टम कुतब खाने के किन शोबों में इस्तेमाल होता है ब्राउन चार्जिंग सिस्टम की अफादियत अहमियत गुतब खानों के अंदर क्या है ये ब्राउन चार्जिंग सिस्टम है क्या इसके बारे में तफसली वीडियो के साथ मैं हूं बख्तियार जफ़र और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ लाइब्रेरी यूट्यूब चैनल ब्राउन चार्जिंग सिस्टम ब्राउन टिकटिंग सिस्टम और ब्राउन का इजराई नज़ाम या ब्राउन का पॉकेट सिस्टम क्या है नाजरन जिस निजाम को किताबों के इजरा और किताबों की वापसी को कंट्रोल करने के लिए अपनाया जाए उसे इजराई निज़ाम कहते हैं कुतुब खानों में एक अच्छा निज़ाम इजरा वही है जो सस्ता हो वक्त की बचत करता हो तेज़ रफ्तार हो लचक पजीर हो आवाम असा तलबा के लिए किताबी गैर किताबी मवाद और दीगर लाइब्रेरी मवाद की मुमकिन हद तक और वसी तरीन इस्तेमाल के लिए फ्राह्मी को यकीनी बनाए किताबों को ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करने की गर्ज से हवाला जाती ज़रूरिया और किताबों को घर ले जाने वाले लाइब्रेरी मवाद के दरमियान मुनासिब हम आहंगी पैदा करें वो बेहतरीन निज़ाम इजरा होता है न्यूयॉर्क अजराई निज़ाम के अंदर हमने आपको जो दुनिया के अंदर मुख्तफ अजराई नज़ाम राइज हैं उनके बारे में बताया था तो इस वीडियो के अंदर भी हमने अजराई नज़ाम जो दुनिया के अंदर राइज हैं मुख्तलिफब खानों के अंदर वो भी बयान किए हैं ताकि आपको एक तरह से वो रिपीट हो जाएँ और आपके जैन नशी रह जाएँ तो मुख्तलिफ अजराई निज़ाम है जैसे कि योमिया लजरबही खाता डमी इजराई निज़ाम आरजी स्लिप एक कार्ड का अजराई निज़ाम दो कार्ड ब्राउन का चार अजराई नज़ाम न्यूयॉर्क इजराई नज़ाम मशीनी इजराई निज़ाम या कंप्यूटराज इजराई निज़ाम तो हम आज की वीडियो के अंदर हम सिर्फ ब्राउन के इजराई निज़ाम को डिस्कस करने चाह रहे हैं ब्राउन का इजराई निज़ाम न्यूयॉर्क इजराई निज़ाम से तकरीबन पाँच साल कबल सामने आया था अठारह सौ पचानवे में एक खतून लाइब्रेरियन मिस नैना ई ब्राउन ने इसको ईजाद किया था यूँ शोबा में ख़वान का किरदार और खिदवात भी काबिल तारीफ रही हैं मिस नैना ई ब्राउन बोस्टन की लाइब्रेरी ब्यूरो की लाइब्रेरियन और अमरीकी लाइब्रेरी एसोसिएशन बोर्ड की सेक्रेटरी थी ये निज़ाम बुनियादी तौर पर इंग्लैंड में शुरू हुआ था तहम शोमी किस्मत या इस निज़ाम की बदकस्मती कि जिस मुलक में इसका आगाज़ हुआ वहाँ इसको पजीराई ना मिल सकी इंग्लैंड में न्यूयॉर्क इजराई निज़ाम इस्तेमाल किया जाने लगा तहम भारत में और भारत के उस वक़्त जो कंटिनेंट जितने भी इसके अंदर आज मौजूदा दौर के अंदर ममालिक आते हैं इसमें ब्राउन का इजराई निज़ाम काफ़ी हद तक इस्तेमाल होता रहा ब्राउन इजराई निज़ाम में कार्ड की बजाय पॉकेट्स नुमा टिकट्स इस्तेमाल होती हैं इसलिए उन्हें पॉकेट सिस्टम और पॉकेट का अजराई निज़ाम भी कहा जाता है और ब्राउन के इजराई निज़ाम में पॉकेट्स को टिकट्स का नाम दिया जाता है ब्राउन इजराई निज़ाम के लिए या ब्राउन चार्जिंग सिस्टम के लिए जो बुनियादी लवाजमत या बुनियादी और ज़रूरी मवाद होता है उनमें से मेंबरशिप कार्ड और इनको अल्फाई तरतीबे में रखा जाता है मेंबर पॉकेट्स या टिकट्स लाजमी होती हैं किताबी कार्ड लाजमी होता है किताबी जेब का होना भी लाजमी है जिसको किताब के आखिर पे जिसपा किया जाता है और साथ में आप ये एक नमूना या एक सैंपल जो है वो भी आप देख रहे हैं इसके बाद अगली जो पिक्चर है इसके अंदर भी ब्राउन इजराई निज़ाम में पॉकेट्स या टिकट्स का जो नमूना है या सैंपल है वो भी आपके सामने है ब्राउन का जो इजराई निज़ाम है उनमें डेट स्लिप जैसे हमने पहले बताया था वो भी चीज़ें ज़रूरी होती है तो डेट स्लिप जो है ये भी इंतहाई ज़रूरी है ये भी किताब के आखिरी सफा पर लगाई जाती है इसके साथ साथ डेट स्टैम्प और इंक पैड का होना भी ज़रूरी है डेट गाइड कार्ड का होना भी जरूरी है चार्जिंग ट्रे जिसमें कार्ड रखे जाएंगे किताबी कार्ड वो भी ज़रूरी है याद दाहनी के कार्ड डेट आने वाले कुत् पर फाइन के कार्ड या स्लिप्स वगैरह ये भी होनी ज़रूरी है ब्राउन इजराइल निजाम में कुतब खाने के मंबर या कारी या मस्तर को किताबों की तादाद के बराबर पॉकेट्स या टिकट्स जिनको लिफाफे भी कहा जाता है जारी किए जाते हैं ये टिकट्स मुख्तलिफ रंगों के होते हैं मुख्तलफ़ लाइब्रेरी मवाद के लिए मुख्तफ रंग इस्तेमाल किए जाते हैं मसला आम कुतब नावल मौसीकी कुतब वगैरह के लिए अलग-अलग अलाएद कलर जो है वो इस्तेमाल में लाए जाते हैं ब्रोन का अजराई निज़ाम इसमें तरीक़ाकार क्या है कि किताब कैसे जारी होती है जब मेंबर को टिकट्स जारी हो जाती है और ये टिकट्स एक मजबूत कागज़ की बनी हुई होती है टिकट का एक कोना खुला होता है टिकट का जो साइज़ होता है वो दो ज़रब तीन इंच होता है और ये जो टिकट्स होते हैं इनको दोनों तरफों से या दोनों अतराफ़ से इस्तेमाल किया जाता है इन टिकट्स के ऊपर लाइब्रेरी का नाम मेंबरशिप जो मेंबर है बोरो है उसका नाम उनका ड्रेस और मेंबरशिप जब जायदालमियाद जब एक्सपायर हो जाएगी तो उसकी तारीख को भी इसके ऊपर दर्ज किया जाता है बहुत से कुतबखाने इन टिकट्स के ऊपर वाले कोने पर अपनी लाइब्रेरी का कोड भी दर्ज कर देते हैं लाइब्रेरियन और मेंबर के दस्तखत भी इसके ऊपर मौजूद होते हैं ब्राउन इजराई निज़ाम में टिकट का एक कोना खुला होता है टिकट का साइज़ जैसे हमने बताया दो रफ़ तीन इंच होता है जिसकी तस्वीर आप ऊपर देख चुके हैं इस निज़ाम में किताब को जारी करते वक्त मजबूत किस्म का किताबी कार्ड जिसका साइज़ दो रफ़ चार इंच होता है इसको किताब की पॉकेट से निकाल लिया जाता है और मुस्तैद की पॉकेट या टिकट लिफाफे में लगा दिया जाता है और उसको फाइल करके अपने पास रख लिया जाता है अब किताब इजरा के लिए बिल्कुल तैयार है खुद कार्ड नंबर लगाने वाली मशीन के ज़रिए तारीख के लेबल पर वापसी की तारीख या इजराई तारीख की मोर सबत कर दी जाती है इस इजराई रिकार्ड को ट्रे में फ़ाइल कर दिया जाता है और इसको डेट गाइड के पीछे रख दिया जाता है जिस पर तारीख वापसी दर्ज होती है जो तो मशीन के जरिए तारीख़ी लेबल लगाने का मतलब आप ये वो स्टैंप है जो ऑटोमेटिक का काम करती है ये स्टैंप आप बैंकों के अंदर भी अक्सर दिखाई देती है या आपको देखने में नजर आएगी इस निजाम में इजरा और तारीख वापसी की पड़ताल करने के बाद किताबी कार्ड को मुस्तर की टिकट से निकालता है और उसे दोबारा किताबी पॉकेट में रख देता है और टिकट वापस मस्तिर को दे दिया जाता है अब किताब मुस्तरी के नाम से खारिज हो जाती है और मुस्तिर अपनी अपनी जो ज़िम्मेदारी है या उसके खाते में जो किताबें हैं वो उससे बरी हो जाता है किताबें लाइब्रेरी में वापस करके अगर कोई किताब मुक्र तरीक के बाद वापस आएगी तो काउंटर असिस्टेंट किताब वापस लेने से पहले जुर्माने का तयन करेगा और किताब की वापसी से कबल मुशतिर से जुर्माना वसूल करेगा और इसको जुर्माने की रसीद या कैश की रसीद देगा और उसके बाद मुश्तरी इसके टिकट या पॉकेट्स उसको वापस कर दिए जाते हैं यू इजराई निज़ाम ब्राउन के इजराई निज़ाम के अंदर हमने आपको एक तफसील दे दी कि ये किसने बनाया इसमें किताब जारी कैसे होती है इसमें कौन सा सामान इस्तेमाल होता है या कौन सी चीज़ें ज़रूरी होती हैं और इस निज़ाम के अंदर किताब वापस कैसे आती है